जिहड़ा हुण चढ़ के आ गया उहनूं झटकणा खालसे पंथ दा फर्ज़ है कोई होवे। जिहड़ा एक बेअदबी करन आ गया, देखो साडे कोई प्यो दी दाढ़ी पट रिहा ते असीं खलो के नहीं देख सकते। इस करके गुरु घरां दे विच कमेटी मैंबर भी वधिया होण, ग्रंथी भी होण, ग्रंथियां दा भी ध्यान दित्ता जावे। कई ग्रंथी गुरु घरां च बड़े गरीब ग्रंथी ने विचारे। गुरु दी जिहड़ी कमेटी गुरु घर दी गुरसिख अंबरधारी दी होणी चाहीदी। कोई जे कोई उहदा मैडिकल होवे जां कोई पता लग जांदा होस्पिटल 'च इलाज चलदा है, देखो हुण तो पंप ते कम करदा आ रिहा है ना, जे उहदी कोई ग्रंथी सिंह नाल निजी दुश्मनी सी उह बाहर कढ सकदा सी। ਅਗਲਪਨ ਉਹਦੇ 'ਚ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਹੈਗਾ ਸੀ, ਉਹ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਨੰਗਾ ਹੋ ਕੇ ਘੁੰਮਿਆ? ਉਹ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੀ ਮਨਸਾ 'ਤੇ ਆਇਆ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ 'ਤੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਕੋਲ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਮ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਤੂੰ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਮੋਹਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪਿੰਡ ਸਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਹੀ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਵੱਲੋਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਤਾਂ ਅੱਜ ਨਿਹੰਗ ਸਿੰਘ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਰਾਜਾ ਰਾਜ ਸਿੰਘ, ਬਾਬਾ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਅੱਜ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਕਮੇਟੀ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਨਾਲ ਹੀ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਹਦਾਇਤਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਬਾਬਾ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਨੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਇਸ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਵਾਪਰੀ ਹੈ, ਪਰਸੋਂ ਚੌਥੇ ਬੱਸੀ ਪਠਾਣਾ ਦੇ ਦੋ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿੱਖ ਵਿਅਕਤੀ ਵੱਲੋਂ ਬੇਅਦਬੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਫੜਵਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕਲਚਰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਆਮ ਸਕੂਲ ਦੀ ਕਾਪੀ ਕਿਤਾਬ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਨੇ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਕਿਉਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰੀਆਂ ਨੇ? ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਵਾਪਰਿਆ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਵੀ ਧਰਮ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਕਿਉਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ? ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਸਮਝਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਬੜੀ ਵੱਡੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਹੈ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਪੀਰ ਵਾਲੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਬੜੇ ਬੱਚੇ ਵਧੀਆ ਵੀ ਗੁਰਸਿੱਖੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਅੰਬਰਧਾਰੀ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਦਾ ਇੱਥੇ ਦਾ ਹਾਲਾਤ ਦੇਖ ਲਓ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਬੱਚੇ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਬੁਰਾ ਹਾਲ, ਕੋਈ ਚਿੱਟੇ ਪੀ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਟੀਕੇ ਲਾ ਰਹੇ ਆ। ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਦਲਾਅ ਚਾਹੁੰਦਿਆਂ ਚਾਹੁੰਦਿਆਂ ਕੈਪਟਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਲਿਆਂਦੀ, ਬਾਦਲ ਦੀ ਬਦਲੀ, ਬਾਦਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਹੁਣ ਝਾੜੂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ, 92% ਵੋਟਾਂ ਪਾਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ MLA 'ਚ, ਤਾਂ ਆ ਕੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਕੋਈ ਭਲਾ ਹੋ ਸਕੇ। ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੱਡੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਵੀ ਭਲਾ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੋਰ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖ ਲਓ, ਤਾਂ ਤਾਂ ਦੇ ਧਰਨੇ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਧਰਨਾ ਕਿੱਡਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ। ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ 328 ਸਰੂਪਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਕੀ ਲਾ ਲਓ, ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਬੇਅਦਬੀ, ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਧਰ ਬੱਸੀ ਵੱਲ ਬੇਅਦਬੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋ ਕੀ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ। ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਮੇਟੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਮਸਲਾ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਵੀ ਹਰ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਹੋਣ ਸਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਅਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਧਾਰੀ ਹੋਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਇੱਕ ਸਕੂਲ ਦਾ ਟੀਚਰ ਜਾਂ ਮਾਸਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੋਏ, ਜੇ ਉਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਕੀ ਆ, ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਆ, ਉਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੇਗਾ? ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੇ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਹੀ ਇੱਕ ਮੋਨੇ ਹੋਣਗੇ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬੇਮੁੱਖ ਹੋਣਗੇ, ਸਵੇਰੇ ਉਹ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਹੋਏਗਾ, ਰਾਤ ਨੂੰ ਉਹ ਦਾਰੂ ਮੈਂਬਰ ਹੋਏਗਾ, ਦਾਰੂ ਪੀਏਗਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੇਮੁੱਖ ਹੋਏਗਾ ਗੁਰੂ ਤੋਂ? ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਗੁਰਸਿੱਖ ਅੰਬਰਧਾਰੀ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, SCPC ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੈ ਵੀ ਹਰ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਅੰਬਰਧਾਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਿੰਘ ਉਹ ਤਿਆਰ ਪ੍ਰਤਿਆਰ ਹੋਣ, ਮਰਿਆਦਾ 'ਚ 3 ਫੁੱਟੀ ਤਲਵਾਰ ਉਹਦੇ ਗਾਤਰੇ ਹੋਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਗ੍ਰੰਥੀ ਸਿੰਘ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਆ ਵੀ ਘਰ ਆਏ ਨੂੰ ਤੇਗ, ਜਿਹੜਾ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆਏ ਉਹਨੂੰ ਤੇਗ, ਦੇਗ ਅਤੇ ਤੇਗ, ਹੈ ਨਾ। ਕਿਉਂ ਕਹਿਣ ਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਉਹਨੂੰ ਦੇਗ ਦਿਉ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਝਟਕਣਾ ਖਾਲਸੇ ਪੰਥ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਆ ਗਿਆ, ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਪਿਓ ਦੀ ਦਾੜ੍ਹੀ ਪੱਟ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਖਲੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ। ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸ਼ਸਤਰ ਕੇ ਅਧੀਨ ਹੈ ਰਾਜ, ਹੈ ਨਾ, ਜੀਤੇ ਸ਼ਸਤਰ ਨਾਮੰਗ ਨਮਸਕਾਰ ਤਾਮੰਗ, ਜੀਤੇ ਅਸਤਰ ਭੇਂਗ ਨਮਸਕਾਰ ਤੇਂਗ, ਖਾਲਸਾ ਤਿਆਰ ਪਰ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਗ੍ਰੰਥੀ ਇੰਨਾ ਕੁ ਤਿਆਰ ਪਰ ਤਿਆਰ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਨ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਝਟਕਾ ਬਾਂਹ ਦਾ ਝਟਕਾ ਦੇ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਗੋਟਰਾਂ ਬੇਅਦਬੀ ਕਰਦਾ। ਨਿਹੰਗਾ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ 2 ਮਿੰਟ 'ਚ ਬੰਦਾ ਵੱਢ ਕੇ ਝਟਕਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬੇਅਦਬੀ ਕੀਤੀ ਸੀ।
सानू अज गुरु गोबिंद सिंह पातशाह की मर्यादा चलाउण दी लोड़ है, वो इतिहास रचन की लोड़ है। इस करके गुरु घरां दे विच कमेटी मैंबर भी वधिया होण, ग्रंथी भी होण, ग्रंथियां दा भी ध्यान दिता जाए। कई ग्रंथी गुरु घरां च बड़े गरीब ग्रंथी ने बेचारे, उन्हां दी तनखावां बड़ी घट है, उन्हां दा पिछला पिछोकड़ देखे, उन्हां दे बच्चे भी है, परिवार भी है। कमेटियां नूं सोचण की लोड़ है, ना कि असीं गोलका जमा कराइए। ग्रंथी सिंह ते भी ध्यान दवे ते वधिया मर्यादा वाले ग्रंथी सिंह पहरेदार गुरु घर चे वधिया होण, भी गुरु घर चे कोई बेअदबी ना कर सके। इस पिंड की गल की जाए तो जिस व्यक्ति वालों बेअदबी की गई है वह इसे ही पिंड का रहने वाला है, पेट्रोल पंप से कम करता है, तो पेट्रोल पंप के हिसाब किताब का कम होता है, रुपये का 10 रुपए का हिसाब रखना पैंदा है। तो हुण कहा जा रहा है कि वह बंदा मेंटली अपसेट से उन्हें तां इदां कीता, तां किवें देखदे हो? देखो जे को मेडिकल हो पता लग जाता होस्पिटल इलाज चलता है, देखो हूँ तो पंप से कम करता आ रहा है ना, जो वो ग्रंथी सिंह ने निजी दुश्मनी से बाहर कढ़ सकता सी, ग्रंथी सिंह बाहर घेर लेंदा, बाहर वो हाथी पै जाता। एक गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी से बाणी पढ़ते हुए दी बेअदबी करनी, ग्रंथी सिंह की कुटमार करनी, गुरु ग्रंथ साहब की हजूरी से नंगा होकर घूमना, ये कोई पागलपन नहीं। जे वो पागलपन वो दिमाग से हैगा सी, पिंड च क्यों नहीं नंगा होकर घूमया, पिंड चो घूम लैंदा, घर च किसी जी नंगा होकर दिखाता नहीं, वो बेअदबी करन दी मनसा ते आया सी। इस करके उत्ते प्रशासन दे कोल इस टाइम आ, प्रशासन उत्ते सख्त तो सख्त कार्रवाई करे। जे नहीं प्रशासन करता, पूरी पंचायत ना भी मीटिंग होगी, साडी इलाका निवासी भी कमेटी भी है, तो खालसा पंथ भी तैयार पर तैयार खड़ा है। जे प्रशासन को ढिली कार्रवाई छड़दा है, असी निहंग सिंह जथेबंदी आ ते इलाका वालों कमेटी वालों अं ठोक के अपनी कार्रवाई करांगे फिर निहंग सिंह। बाबा जी परसों चौथे बसी के दो पिंडां विच एक हुसैनपुरा सी, एक कंबाली नाम का कोई पिंड सी, उत्थे एक व्यक्ति वल्लों जबरदस्ती गुरु घर दे विच जाण दी कोशिश कीती गई, हालांकि लोकां वल्लों उस नूं फड़ के पुलिस हवाले भी कर दिता गया। तो जदों उह व्यक्ति फड़िया गया उसकी वीडियो बनाई गई, तो देखा गया कि उस व्यक्ति ने सिर उत्ते दस्तार सजाई है, श्री साहब उसने पहनी हुई है, तो फिर भी उस वल्लों अजिही हरकत की गई। लोगों का कहना सी कि जदों उह बंदा उत्थे आया उह नॉर्मल सी, कार चला के आया सी, अते बाद दे विच जदों फस गया तां उह उच्ची उच्ची बोलण लग गया, पागलां वांग हरकतां करन लग गया। तां इह सब नूं किवें देखदे हो कि सिखां दे जिहड़े व्यक्ति ने सिख परिवारां विच पले ने, सिख परिवारां विच जम्मे ने, उही अजिहियां हरकतां कर रहे ने? देखो पता ही नहीं लगता, तुसीं आप देखदे होणे, तख्त केसगढ़ साहब ते बेअदबी हुई सी उदों भी। देखो एक बंदा इन्ना पढ़िया लिखिया होया बंदा सी, उहदा परिवार दी बैकग्राउंड बड़ी पढ़ी लिखी सी, देखो उहने बेअदबी कीती जदों सिरगड़ पी के धुआं सुट्टिया महाराज ते, तो वह भी प्रशासन ने उतो फड़न तो बाद कहें भी इसे मत बुद्धि आ, ये पागल है। जिहड़ी हुण तुसीं उतों की गल करते हो जिहड़ी कल बेअदबी हुई है, उत्थे भी यही गल कही गई ना, बंदा चंगा भला आउंदा, चंगा भला आउण तो बाद जो प्रशासन को चल जाता है वह उन्हूं पागल का करार देंदे, उन्हूं मत बुद्धि का करार देंदे आ, क्योंकि ये गल्लां चंगियां नहीं हैगियां। सानूं अज गल फिर उत्थे भी सानूं सोचण की लोड़ है, जिहड़ा गुरु की बेअदबी करदा सी पहरेदार इन्ने वधिया रखीए, हुण निहंग सिंह जथेबंदियां दे स्थान ते कदी बेअदबी देखी हुई तुसीं? क्योंकि होर है बाबा जी, पिछे जिहे तलवंडी साहब तो एक व्यक्ति फड़िया गया सी, अमृतपाल सिंह उसका नाम सी, तां उस दे उत्ते बेअदबी दे दोष भी लगे सी, बाद दे विच उह जमानत ते बाहर भी आ गया सी, अते बाद दे विच हुण एजेंसियां ने उस नूं फड़िया है, पता लग्गिया है कि वह पाकिस्तान वास्ते जासूसी करता है। तो किते ना किते इन्हां चीज़ां का कोई कनैक्शन हो सकता है कि पंजाब दे विच सिखां दे खिलाफ कोई साजिश आ जिहड़ी रची जा रही है, जिस तहत अजिहे काम करवाए जा रहे हैं? क्योंकि एक पासे तां बंदा बेअदबी दे केस विच फड़िया जांदा है, अते बाद दे विच पता लगता है कि वह एजेंसियों वास्ते जासूसी करता है, तो एक डूंगी साजिश हो सकती है, इसकी पड़ताल आ जिहड़ी क्यों नहीं की जा रही? देखो ये हम सरकार का एजेंसिया का फर्ज बनता है काम देखना है ना, भी जे वो गुरसिख सीगा जा पहलो बेअदबी की बाद एजेंसिया ने कहा जी ये पाकिस्तान लिए काम करता, ये तो हूँ सरकार दस सकती है, एजेंसिया दस सकती है, वो ना हो सरकार की साजिश होवे। क्योंकि हूँ जिवें इलैक्शन की तैयारी चल रही, भी हूँ देखो सरकार ने की करना है, कोई अपनी राजनीति चमकाने की कोशिश कर रहा है, कोई दूजी सरकार नूं बदनाम करने की कोशिश कर रहा है, इस करके जिहड़े विषय आ इच्चे अपने तो समझ तो बाहर है। तो असी तो खालसा पंथ ही कहने भी कोई भी बेअदबी करता सानूं जिहड़ा फस गया, ना प्रशासन ना पिंड वाले कोई साढ़े तो आस ना रखे भी असं नहीं माफ़ करांगे, उन्हूं असी झटकांगे, बिल्कुल झटकांगे। एक चीज़ होर है कि जिस तरह इस पिंड दे विच भी दो गुरु घर ने, तो किते ना किते जदों पिंड छोटा हुंदा है वंडियां पै जांदियां ने, जातां दे आधार ते गुरु घर ने जिहड़े उह बणा ले जांदे ने, तां गुरु घरां दे प्रबंधां ते भी असर पैंदा है। किते सारे पिंड ने एक गुरु घर दा प्रबंध करना हुंदा है, ना तां माया की घाट रहिंदी है, ना सेवादारां की घाट रहिंदी है, पर जदों इस तरह वंडियां पै जांदियां ने तां फिर कई होर चुनौतियां ने जिहड़ियां उह भी सामने आ जांदियां ने।
देखो ये ऐसी लड़ाई बड़े तकड़े ले बड़े लेवल ते लड़दे पे जात पात दी। ये हुण पिंड वाले एक आम पिंड आ जिन्हां दे जात पात दे आधार ते गुरु घर बने आ, पर पंजाब दे विच जिहड़े बड़े बड़े ठेकेदार ने साढ़े बाबे कई संपरदावां कई निहंग सिंह जथेबंदियां भी होर बड़े बड़े गुरु घर आ जिथे की कई थां ते अमृत दे दो बाटे किते जांदे जात दे आधार ते लंगर दीआं दो पंगतां लगदी है क्योंकि ये कोड बड़ा वड्डा इन्हां सिखां ने वाड़ लिया। एक दुनिया कहती सी एक सिख कौम है गुरु गोबिंद सिंह पातशाह का पंथ है जिथे कि हर कोई बराबर का दर्जा मिलता कोई जात पात नहीं की जाती, पर लेकिन अज भी साढ़े ठेकेदार कई गुरु घर कई संपरदावान कई निहंग सिंह जथेबंदियों अज भी जात पात की जाती है। वह असी कोर्ट कढ़ रहे हैं बड़े व्डे लेवल से अकाल तख्त साहब से भी मंग पत्र दिए गए हैं, असी मीडिया से भी बोल रहे हैं जिथे कि सानू कोई जात पात का लगता उत्थे अं जा भी रहे हैं तो कुछ टाइम लगेगा सुधार करने लिए महाराज कृपा करूगा इस चीज़ में असी जात पाते बड़ी छेती तो छेती अं नत्थ पावे चीज़ पर। बाबा जी मेरा आखिरी सवाल कि बेअदबिया के जिन्हें भी दोषी फड़े गए हैं संगत आ जी ना खुश है कि उन्होंने सख्त सजावं नहीं दिखाई जा रही, उन्होंने जमानत मिल जाए ने जमानत तो बाद उन्होंने सरकारी सिक्योरिटी गनमैन मिल जाते हैं, वो आम जिंदगी अपनी जीवन लग जाते हैं ना कि लोगों वालों मांग की जाती है कि किसी भी धर्म की बेअदबी हो उसके लिए सख्त सज़ा है जी होनी चाहिए है, तो ढे मुताबिक कि सजावं के कानून ने जोड़े वो बनने चाहिए ने। देखो असं सारे कह रहे हैं भी जो गुरु की कोई बेअदबी करता है ना अंग पाड़ क्योंकि सुप्रम कोर्ट वालों भी गुरु ग्रंथ साहब न गुरु का दर्जा दिता गया है लेवन गुरु धन, इस करके इन्नी क सज़ा हो घटो घट भी 302 का परचा करके 10 साल की कैद होनी चाहिए है भी दोबारा वह बेदबी करने की कोशिश ना करे, होर भी गांह जोड़ा कोई बेदबी करने की कोशिश करता जा कोई आम बंदा कहता पैसे दे के भी तू बेदबी कर उन्हूं पता हो मेरी जिंदगी खराब हो जानी है, इस करके प्रशासन सरकारों साड़ी जिहड़ी भी पंजाब च सरकार बनती वो कभी भी इस गल ते सहमत नहीं भी असी गुरु ग्रंथ साहब वास्ते कल्ले गुरु ग्रंथ साहब वास्ते कि हर एक धर्म का भावें कुरान होवे भावें गीता होवे भावें गुरु ग्रंथ साहब होवे भावें बाइबल होवे कोई भी धर्म का सत्कार इस बराबर है भी जिहड़ा भी किसी भी धार्मिक गुरु की बेदबी करता वो वास्ते 302 का परचा दर्ज करके तो उन्हें 10 साल की कैद होनी चाहिए कि ता कि नत्थ पै सके। बहुत बहुत धन्यवाद बाबा जी। सो ये सन बाबा कुलविंदर सिंह जी चमकौर साहब वाले जिन्हों वालों अज पिंड का दौरा किया गया है पिंड सिल दे विच नगर निवासियों नाल मुलाकात की गई है अते पंजाब दी संगत नूं ये अपील की गई है कि पंजाब दे गुरु घरां दा प्रबंध आ जिहड़ा वह सुचज्जा किया जाए नाल ही जिहड़े गुरु घर दे विच सिंघ ने जिहड़े वह तैनात होने चाहिए ने शस्त्र हर एक दे कोल होना चाहिए है तां जो अगर कोई भी व्यक्ति अजिही माड़ी हरकत नूं अंजाम देण आउंदा है तां उसके खिलाफ मौके उत्ते कार्रवाई की जा सके। तो कैमरा परसन हरविंदर नाल मैं बलविंदर सिंह ढींसा फैक्ट न्यूज़ लई पिंड सिल जिला मोहाली तों।